तो हेलो फ्रेंड, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे साउंड जैसा यहाँ पे दिख रहा है। ये प्रॉब्लम किस तरह से आप सोल्व कर पाओगे, चलिए आप लोग को बताते हैं। एंड ये प्रॉब्लम किस वजह से आया है, तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड, ये प्रॉब्लम किस वजह से आया है, कैसे आप हटा पाओगे, ये जानने से पहले एंड देखने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आप लोग को क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे जियो फोन में यहाँ पे देख सकते हो ऊपर वाला ये बटन दिख रहा है, सिंपली इसमें आप लोग को क्लिक कर देना होगा। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे देख सकते हो, इसको आपको बढ़ा देना होगा इस तरह से। जैसे आप बढ़ा दोगे यहाँ पे अपने आप ही गायब हो जाएगा। अगर ये आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।